हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सुमित की आर ब्लॉग में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें। देखिए इधर 2 नंबर, 3 नंबर और 4 नंबर प्लेटफॉर्म, जो कि अभी 2 नंबर और 3 नंबर पे काम स्टार्ट हो चुका है। और इधर देखिए जो 2 नंबर प्लेटफॉर्म दिख रहा है, इसे थोड़ा ऊंचा किया जा रहा है। ऊंचा करने का इसमें मिट्टी भराई का काम होगा, जिसको लेवल किया जाएगा। और उधर देखिए मिट्टी का काम हो रहा है। ट्रैक्टर से मिट्टी भरा जा रहा है। प्लेटफॉर्म को लंबा करना है तो इसलिए मिट्टी भरा जा रहा है। और इधर देखिए, इधर काम आगे की ओर, कटिहार की ओर बढ़ते हुए जा रहा है। चलिए हम आगे से और दिखाते हैं। इधर देखिए 2 नंबर और 3 नंबर पे मिट्टी भराई का काम चालू है। जिधर प्लेटफॉर्म को लंबा करना है, सहरसा के साइड से भराई का काम चल रहा है। और इधर एक नया प्लेटफॉर्म। और इधर देखिए प्लेटफॉर्म को ऊंचा करने के लिए इधर ढलाई किया गया है साइड से, जो कि काफ़ी नीचा था दोनों प्लेटफॉर्म। तो लोगों को उतरने में दिक्कत होती थी ट्रेन से, तो इसीलिए ऊंचा किया जा रहा था कि ये सबको फिर से लेवल किया जाएगा मिट्टी। ये देखिए तो दोस्तों, यही था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप लोगों को कहीं और का भी वीडियो देखना है तो मुझे कमेंट करें। धन्यवाद।